हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेडिकोज कॉन्सेप्ट के इस यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ड्रग्स, ऐसे ड्रग्स जो कि हम यूज करते हैं इन द ट्रीटमेंट ऑफ कफ। तो आज का जो टॉपिक है वो है फार्माकोलॉजी का कफ टॉपिक है और इसमें जो देने वाले ड्रग्स हैं उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ड्रग्स जो कि हम देते हैं कफ में। तो सबसे पहला जो यहाँ पे क्वेश्चन उठता है, कफ क्या होता है? तो बेसिकली कफ जो है एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। कैसा रिफ्लेक्स है? प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। और ये क्या करता है, हमारे गले में जो भी इरिटेंट मैटर होते हैं, क्या होते हैं? इरिटेंट मैटर, उसको क्या करता है? रिमूव करता है और इन्हेंस करता है सिक्रेशन ऑफ रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट। हमारे रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट का जो सिक्रेशन है उसको इन्हेंस करता है। तो दिस इज ऑल अबाउट कफ। अब कफ क्यों होता है? कफ क्यों होता है? तो कफ बेसिकली ड्यू टू इन्फेक्शन, एलर्जी एंड प्लूरल डिजीज एंड मार्गिनेंसी के कारण होता है। क्या क्या? इन्फेक्शन के कारण हो सकता है कफ, एलर्जी के कारण भी हो सकता है, प्लूरल डिजीज के कारण भी हो सकता है और मार्गिनेंसी के कारण भी हो सकता है। मतलब ये चार जो है मेन इनके काउज है कफ के होने का। अब कफ जो होता है वो दो तरह के होते हैं। कफ कितने तरह के होते हैं? दो तरह के। एक होते हैं प्रोडक्टिव कफ और एक होते हैं नॉन प्रोडक्टिव कफ। तो हमें दोनों कफ के बारे में थोड़ा इन्फॉर्मेशन लेना और कुछ नहीं करना, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन लेना है नॉन प्रोडक्टिव कफ के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं प्रोडक्टिव कफ का इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। ये जो प्रोडक्टिव कफ होता है ये क्या करता है? ये क्लियर करता है एयरवे। हमारा जो पैसेज है, रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट का जो एयरवे है उसको क्लियर करता है। अब ये क्लियर करेगा तो, और इसे जो होता है, ये जो प्रोडक्टिव कफ है इसको सप्रेस होने से बचाना है। क्या करना है? इसको सप्रेस होने से बचाना है। अगर ये प्रोडक्टिव कफ को हम सप्रेस करते हैं तो इससे क्या हो सकती है? इन्फेक्शन हो सकती है। तो प्रोडक्टिव कफ को अगर हम सप्रेस करेंगे तो इन्फेक्शन हो जाएगी, इसलिए प्रोडक्टिव कफ को हमें सप्रेस करना चाहिए, सप्रेस नहीं करना चाहिए। और अगर हम नॉन प्रोडक्टिव कफ की बात करें तो इसे सप्रेस कर देना चाहिए ताकि फ्यूचर में कोई भी हमें दिक्कत ना हो, कफ ना हो। तो बेसिकली ये कफ का इंट्रोडक्शन था। कफ क्या होते हैं, टाइप्स क्या होते हैं, तो ये कफ्स के बारे में जान लिए। अब हम क्लासिफिकेशन ऑफ कफ देखेंगे। क्या देखने वाले हैं? क्लासिफिकेशन ऑफ कफ। ये जो आप ड्रग्स पढ़ रहे हैं हम देखेंगे कितने तरह के कफ होते हैं और उसके क्लासिफिकेशन को देखेंगे। तो सबसे पहली जो है दैट इज फेरेंजियल डिमल्सेंट। आपको नोट्स करना पड़ेगा। तो फेरेंजियल क्या है? सबसे पहले फेरेंजियल डिमल्सेंट। हम फेरेंजियल डिमल्सेंट का यूज करते हैं, ये पहला कैटेगरी है। इसके अंदर जो ड्रग्स होते हैं दैट इज लोजेंजेज। कौन सा ड्रग्स होते हैं? लोजेंजेज। और कफ ड्रॉप हम यूज कर सकते हैं, कफ ड्रॉप को यूज कर सकते हैं। और लिंक टसेस भी होते हैं, उसको भी हम यूज कर सकते हैं। तो ये फेरेंजियल डिमल्सेंट के अंदर आता है। सेकेंड क्लासिफिकेशन है दैट इज एक्सपेक्टोरेंट। एक्सपेक्टोरेंट का यूज करते हैं हम कफ में। तो अब एक्सपेक्टोरेंट का यूज जो करते हैं कफ में, इसमें दो हैं, इसमें भी दो सब क्लासिफाई किए गए हैं। तो सबसे पहला है ब्रोंकियल सिक्रेशन इन्हांसर। क्या है? ब्रोंकियल सिक्रेशन इन्हांसर। क्या है? ब्रोंकियल सिक्रेशन इन्हांसर का यूज करते हैं हम। अब ब्रोंकियल सिक्रेशन इन्हांसर में कौन कौन से आ गए जो ड्रग्स हैं? वो हैं सोडियम पोटेशियम सिट्रेट। क्या है? सोडियम पोटेशियम सिट्रेट है। सेकेंड है आयोडेट, पोटेशियम आयोडेट का यूज करते हैं। इसके बाद एमोनियम क्लोराइड का हम यूज करते हैं। एंड नेक्स्ट है गुआफेजिम, GUPHESIM। गुआफेजिम का भी हम यूज करते हैं। ये है एक्सपेक्टोरेंट। इसके बाद जो एक्सपेक्टोरेंट में ही है दैट इज म्यूकोलाइटिक। क्या है? म्यूकोलाइटिक। कुछ म्यूकोलाइटिक का यूज हम करते हैं। क्या करते हैं? म्यूकोलाइटिक का यूज करते हैं। और वो म्यूकोलाइटिक कौन कौन से हैं? तो सबसे पहला जो है
वो है ब्रोनहेक्सिन। क्या है? ब्रोनहेक्सिन। तो म्यूकोलाइटिक में हम देखने वाले हैं ब्रोनहेक्सिन। सेकेंड है एम्ब्रैक्सोल। एम्ब्रैक्सोल का यूज करते हैं, एम्ब्राडोल का भी यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? एम्ब्राडोल। ये सब कफ के ड्रग्स हैं। एसिटाइल सिस्टीन का यूज करते हैं, एसिटाइल सिस्टीन का यूज करते हैं। एंड कार्बोसिस्टीन क्या यूज करते हैं? कार्बोसिस्टीन का भी हम यूज करते हैं कफ में। तो ये सेकेंड क्लासिफिकेशन था ड्रग्स का ऑफ कफ। तो फेरेंजियल डिमल्सेंट देख लिए, और उसके बाद हमने देख लिया एक्सपेक्टोरेंट। इसके बाद है कुछ एंटीटसिव ड्रग। क्या है? थर्ड जो क्लासिफिकेशन है एंटीटसिव ड्रग। अब ये एंटीटसिव ड्रग क्या होता है, पहले इसका क्लासिफिकेशन देख लीजिए, और नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा सारे का डिटेल एक एक करके मैं बताऊंगा। सबसे पहले एंटीटसिव। एंटीटसिव जो होता है वो सेंट्रल कफ क्या होता है? सेंट्रल कफ सपरेटेंट होता है, जो सेंट्रली हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम से कफ को सपरेट किया जाता है, सप्रेस किया जाता है, वो होता है एंटीटसिव। इसके अंदर आते हैं कौन कौन से? तो इसके अंदर आते हैं सबसे पहले ओपियोइड। ओपियोइड हो गए, ये सब क्लासिफिकेशन है ड्रग्स का। नॉन ओपियोइड हुए। इसके बाद आपका एंटीहिस्टामाइन, एंटीहिस्टामिन। तो ये 3 सब क्लासिफिकेशन हुए। अब इसके ड्रग्स को देख लेते हैं। तो सबसे पहला जो ड्रग्स है जो ओपियोइड है वो है कोडीन। क्या है? कोडीन। सेकेंड है इथाइल मॉर्फिन। ये 2 ड्रग्स हम यूज करते हैं एज ए ओपियोइड इन एंटीटसिव। इसके बाद है नॉन ओपियोइड में डेक्स्ट्रोमेथाफेरन। क्या है? डेक्स्ट्रोमेथाफेरोन। इस ड्रग्स को हम यूज करते हैं एज ए नॉन ओपियोइड। एंड थर्ड जो है एंटीटसिव। एंटीटसिव में जो है क्लोरोफेनारामाइन, इस ड्रग्स का यूज करते हैं एंटीटसिव में। इसके बाद है प्रोमिथाजीन। एंटीटसिव जो है प्रोमिथाजीन, इसका भी यूज कर सकते हैं हम कफ में। और एक और है डाइफेनेहाइड्रोमाइन। क्या है? डाइफेनेहाइड्रामाइन का भी हम यूज कर सकते हैं एज ए एंटीटसिव। और एक और है इसके अंदर ही एक और ड्रग्स आता है, क्लासिफिकेशन है दैट इज पेरिफेरल एक्टिव। तो पेरिफेरल एक्टिव ड्रग्स कौन सा है? जो पेरिफेरल एक्टिव ड्रग्स है वो है प्रेनॉक्सडाइजीन। क्या है? प्रेनॉक्सडाइजीन ड्रग्स है पेरिफेरल एक्टिव। एंड लास्ट में जो क्लासिफिकेशन है ड्रग्स का, फोर्थ क्लासिफिकेशन दैट इज ब्रोंकोडाइलेटर। हम ब्रोंकोडाइलेटर भी देते हैं। तो ये लास्ट क्लासिफिकेशन। इसके अंदर जो ड्रग्स आता है दैट इज सल्ब्यूटामोल एंड टरब्यूटामोल। कौन कौन सा ड्रग्स आता है? सल्ब्यूटामोल एंड टरब्यूटालाइन। क्या आता है? टरब्यूटालाइन। तो ये था व्हाट इज कफ और क्लासिफिकेशन ऑफ कफ ड्रग। कफ में जो ड्रग का यूज होता है उसका क्लासिफिकेशन था। तो ये बेसिकली इंट्रोडक्शन क्लास था कफ का। नेक्स्ट क्लास में जो जितने भी हम क्लासिफिकेशन किए हैं उसको डिटेल में बताएंगे, किस तरह काम करता है, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, किस तरह ये वर्क करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और आप जाके टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं मेडिकोज कॉन्सेप्ट का, जिस पे आपको नोट्स मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।